अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो जो है बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको एक इंटरेस्टिंग मालूमात फराहम करने वाला हूँ। क्या आपको पता है दोस्तों कि इंसानी दिमाग कितने GB डाटा जो है स्टोर कर सकता है, और आपको पता है कि चीन खाने के बाद जो है हम अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं। अगर आपको नहीं पता, जुड़े रहें इस वीडियो के साथ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि हमारा दिमाग कितने GB डाटा स्टोर कर सकता है, और छींक आने के बाद जो है वो हम अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं। और जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर उनको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। अब तक जो इतने मोबाइल और कंप्यूटर वगैरह बने हैं उनकी स्टोरेज जो है वो 64 GB से 1 TB तक होती है, 1 टेराबाइट तक होती है। और सबसे बड़ी हार्ड जो तैयार की गई है हार्ड डिस्क, उसकी जो है वो डाटा 10,000 GB तक वो डाटा को स्टोर करने की सलाहियत रखती है, जो आज तक सबसे बड़ी हार्ड जो है बनाई गई है। लेकिन क्या आपको पता है कि इंसान का दिमाग जो है वो कितने GB डाटा स्टोर कर सकता है? नहीं पता ना? तो जुड़े रहिए मेरे वीडियो के साथ, मैं आपको बताता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के दिमाग को वो ताकत बख्शी है कि इंसान का दिमाग जो है वो 2.5 मिलियन यानी कि 25 लाख GB तक डाटा जो है वो अपने अंदर स्टोर कर सकता है। और ये कैपेसिटी मैं उस दिमाग की बता रहा हूँ जो दिमाग बिल्कुल नॉर्मल है, यानी जिसमें ABC भी अभी तक दाखिल नहीं हुई है, जिसने ABC भी अभी तक पढ़ी नहीं है। तो वो एक आम दिमाग की जो कैपेसिटी है वो 25 लाख GB तक डाटा जो है वो स्टोर कर सकता है। देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान के दिमाग को कितनी ताकत बख्शी है, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमत को जुटलाओगे। दोस्तों, हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि छींक आने पर हमने अल्हम्दुलिल्लाह कहना है। क्या आपने कभी सोचा है, वैसे तो हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, तो क्या आपने सोचा है कि स्पेशली हम छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कहते हैं? आपको नहीं पता? तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि जब इंसान को छींक आती है तो कुछ वक्त के लिए, कुछ सेकंड के लिए जो है वो सेकंड के कुछ वक्त में जो है वो इंसान का दिल जो है उसकी हार्ट बीट रुक जाती है। एक मौत और एक छींक ये एक ऐसी चीज है जिसके आने पर इंसान के दिल की धड़कन जो है कुछ देर के लिए रुक जाती है, और छींक आने के बाद वो दिल की धड़कन जो है वो दोबारा स्टार्ट होती है। तो दिल की धड़कन रुक जाने पर इंसान जो है वो एक किस्म का मरा हुआ होता है, और जब छींक आने के बाद जब दिल की धड़कन दोबारा स्टार्ट होती है, इंसान को नई जिंदगी मिलती है, तो इंसान जो है वो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह कहता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने उसको दोबारा जिंदगी अता की। ये सोचिए, अगर छींक के दौरान ही हार्ट बीट बंद हो जाए और दिल दोबारा ना धड़के तो इंसान जो है वो इस दुनिया से चला जाएगा। तो ये दोबारा जिंदगी मिलने पर, छींक आने के बाद दिल की धड़कन दोबारा स्टार्ट होने पर जो इंसान को नई जिंदगी मिलती है, उससे अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने के लिए इंसान छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो कहता है। उसके अलावा छींक का एक फायदा ये भी होता है कि इससे जिस्म के जरासीम वगैरह और मौजूद ज़रात जो इंसान की सेहत को नुकसान पहुंचा सकते हैं, वो जिस्म से जो है वो बाहर खारिज हो सकते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला ने छींक की शक्ल में हमें एक नेमत अता की है, जिससे हमारे जिस्म से अजाफी जरासीम और अजाफी ज़रात जो है वो बाहर निकल जाते हैं, जो कि ज़रात इंसानी जिस्म के लिए नुकसानदेह होते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और मुझे पता है आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा, काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, और इस किस्म की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।